आरएसएस मुर्दाबाद लो कहता, फिर पंजाबी बाजू पंजाबी आरएसएस मुर्दाबाद कहे तो नहीं बचनी। मैं कहना सब तो पहला बंदियां दी जिहड़े मैं कहना दुश्मन की भी ना थोनू ताकत पछाननी पऊ। अगला दी मैनेजमेंट देखो, असी कल्ला रौला पा के पंजाबी नूं नहीं बचा सकते ते ना पंजाबी साढ़े बचाया बचनी आ। पंजाबी बचाउण वास्ते सानू दोस्तों जहन दे विच साढ़े बच्चियां दे ते आउण वालियां पीढ़ियां दे जहन दे विच उहदी इंपोर्टेंस जिहड़ी महत्ता असी कह दिंदे आ उह दसणी पैणी आ। तो दस किवें सकते हैं उहदा तरीका वी गल सांझी करूं, पर कल्ली समस्या नहीं, असी कल्ली समस्या की गल करते हैं उहदा हल की है उहदे बारे गल करूंगा। जे तुसीं चाहुणे हो पंजाबी महाबोली नूं बचाउणा ते उहदी कदर करदे हो तां गल दलील पूरी सुणियो, तो जिहड़ी घाट लगदी उह पूरी जरूर करियो। कमेंट करके दस्सियो कि हाँ इस चीज़ नूं इस तरीके नाल असीं की आ दूर कर सकते हैं। हुण मैं अक्सर बोलण दे विच की आपां कहिंदे आ सारे बंदे आपां इंग्लिश दे शब्द वरतदे आ, सब तो पहला साडी नलायकी उत्थे आ क्योंकि असीं समें दे हाण दे नहीं हो सके, असीं ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਨਵੇਂ ਇਜਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਗੈਰ ਤਕਨੀਕੀ ਮੰਨੀ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਮਾਡਰਨ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅਜੋਕੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਾ ਕੇ ਨਵੀਂ ਹੋਈ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਐਡਵਾਂਸ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦਾ ਦੋਸਤੋ, ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਰਤਦਾ। ਕਿਉਂ ਵਰਤਦਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਨੇ ਡੱਕਾ ਨਹੀਂ ਸਵਾਰਿਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਤਕਨੀਕੀ ਸ਼ਬਦ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਤੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਊਥ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਊਥ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮੈਡੀਕਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਾਹਦੇ 'ਚ ਆਪਣੀ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ, ਅਗਲਿਆਂ ਨੇ ਮਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਉਂ ਦੀ ਕੀਤੀ ਆਪਦਾ ਮੁਲਕ ਬਣਾ ਕੇ। ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੀ ਆ? ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤ ਭਾਸ਼ਾ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਬਰਾਨੀ ਭਾਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ, ਹਿਬਰੂ ਭਾਸ਼ਾ, ਅਗਲਿਆਂ ਨੇ ਦੁਆਰੇ ਉਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਣੀ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਬਣ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣੀ ਆ। ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਕਦੇ ਮਰਦੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੋਂ ਮਾੜੇ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਆਈ ਆ, ਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੁਹਿਰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਵਰਤਾਰਾ ਵਾਪਰਿਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਰਾਮਪੁਰੇ ਦੇ 'ਚ ਵਾਪਰਿਆ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਅੱਜ ਕਿਉਂ ਬੋਲੇ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਦੱਬੇ ਵੇ ਆ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਦੱਬੀ ਵੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ 4 ਸ਼ਬਦ ਬੋਲ ਕੇ ਖਾਲੀ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਣ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਖੁਦ 5ਵੀਂ ਤੱਕ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਕੱਲੀ ਇੱਕੋ ਭਾਸ਼ਾ ਜਾਣਦੇ ਸੀ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿਗਿਆਨੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ 5ਵੀਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮਾਸਟਰ ਬਣ ਗਿਆ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਭਾਸ਼ਾ ਸਿੱਖ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰਾਮਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਇੱਕੋ ਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਮਾਹਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਭਾਸ਼ਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ 5ਵੀਂ ਤੱਕ ਇਹ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, 5ਵੀਂ ਤੱਕ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ 5ਵੀਂ ਤੱਕ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹੇ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਆ ਸਾਡੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐੱਮਏ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਆ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਦੀ। ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਅਤੇ ਦਿੱਕਤ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਇੱਕ ਹਊਆ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਖੜ੍ਹੇ ਕਰਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੀ ਆ ਸਰਬ ਹਿਤਕਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਦਿਆ ਮੰਦਿਰ 'ਚ ਰਾਮਪੁਰੇ ਰੌਲਾ ਪੈਂਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਫੈਕਟ ਵੀ ਸੁਣਿਓ ਸਾਰੇ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੀ ਆ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਦੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ। ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਿਮਾਚਲ ਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਲਾ ਨੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਰੱਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਟੀਚਰ ਰੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਹੋਰ ਰੱਖੇ ਹੋਣਗੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 10ਵੀਂ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਕੰਪਲਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਵਿਸ਼ਾ, ਉਹ 10ਵੀਂ ਤੱਕ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਓ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਵੇਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੋਵੇ ਹੀ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਚੱਲ ਜੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਇਕੱਲੀ ਬੋਲਣੀ ਨਹੀਂ, ਲਿਖਣੀ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਨੀ ਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਗਾਹਾਂ ਕੀ ਆ ਕੈਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਗਾਹਾਂ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਜਹਿਣ 'ਚ ਵਸੀ ਵੀ ਆ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਤਾਂ 13 ਪ੍ਰਦੇਸ਼ਕ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਵਰਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਪਊਗਾ। ਪਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਠਿੰਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜੇਵੀਅਰ ਅਤੇ ਜੋਸਫ ਸਕੂਲ ਆ ਉਹ 'ਚ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਹਾੜੇ ਕੱਢਦੇ ਆ, ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਆ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਆ, DC ਤੋਂ SSP ਤੋਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਕਰਾ ਕਰਾ ਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ, ਗਿਰਾਵਟ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਆ? ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਡੋਮੀਨੇਟ ਸਿੱਖ ਕੰਮਾਂ ਕੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਦੱਸੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਲੀ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਜਮਾਤ ਸੀ SGPC ਦੀ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਬੜੀ ਮਾ ਕੇ ਦੋਸਤੋ ਅਹਿਮ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ SGPC ਨੇ ਸਾਡਾ ਡੱਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜੇ SGPC ਚਾਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਧਰਮ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਚੰਗੇ ਸਕੂਲ ਹੈਗੇ ਆ ਬੜੇ ਕਾਮਯਾਬ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਪਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਲਾਉਣਾ ਜਿੱਥੇ ਫੀਸਾਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਨੇ? ਪਰ ਰੌਲਾ ਕੀ ਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਵਾੜਤੀ ਵੀ ਸਟੈਂਡਰਡ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨਾ, ਜਿਹਦੀ ਕਿ 4 ਰੁਪਏ ਆਮਦਨ ਹੈਗੀ ਆ, ਆਪਦੀ ਇਕਾਤ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੁਪਈਆ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪ ਭੇਜਦੇ ਹਾਂ। ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਬੰਦੇ ਸਰਵਹਿਤਕਾਰੀ ਵਿੱਦਿਆ ਮੰਦਿਰ 'ਚੋਂ ਆਪਦੇ ਜਵਾਕ ਹਟਾਉਂਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਟਾਉਂਦਾ। ਰੌਲਾ ਇਹ ਆ ਵੀ ਕਈ ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਕਹਿ ਵੀ ਰਹੇ ਵੀ ਆਪਦੇ ਜਵਾਕ ਹਟਾ ਲਓ ਜੀ, ਉੱਥੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਲਾਉਂਗੇ ਕਿੱਥੇ?
किथे थोड़ी भाषा की मां की इज्जत की जाती है, किथे मां बोली पंजाबी नू मां के दित्ती जाती है। मैं मां प्यो नाल इक्को गल करदा, ताजी घटना साडे नाल होके हटी आ तलवंडी साबो दे विच, साडे संस्कार स्कूल च आपदी बेटी पढ़ती है मेरी, उत्थे असीं एनुअल फंक्शन दे विच जाने, मेरे नाल इक इंग्लिश दा लैक्चरर मेरा भरा बैठा सी, ओह इंग्लिश लैक्चरर मां के हैगे आ, पर जदों फंक्शन स्टार्ट हुंदा सारे फंक्शन दे विच स्टार्टिंग तो लैके एंड तक जिन्नी उत्थे स्टेज दे विच एंकर सीगे जिन्ने भी बोले गए आ टोटली सारा अंग्रेजी बोली गई आ। तो मैं कहना 99% माँ प्यो नूं डक्का भी दिमाग च नहीं पाया, इसे करके कॉन्वेंट स्कूलों के एनुअल फंक्शन जाके माँ प्यो नूं डक्के ही स्वाद नहीं आता। ये गल तो हम ही भरियो जिहड़े सहमत हैगे हो, भावें माँ प्यो जे अज बोल सकते हो, क्योंकि बोलना तुसीं आ। स्कूल सिर्फ अपनी रैपूटेशन दिखाउण दे मारे, दूजे स्कूलों के विच उह करन दे मारे, प्रभाव पाउण दे मारे माँ प्यो ते अंग्रेजी बोली जांदा यार किसी दे पल्ले पैंदी नहीं, सुनण वाले कौन हुंदे आ। मैं कहना साडा सभ्याचार दा बड़ा अमीर विरसा, सारे स्कूल भंगड़े की एक आइटम रखी गई है, होर जिन्ना सारा किया गया। वो इंग्लिश लैक्चरर वीर जिहड़ा साडा नाल बैठा सी मेरे, मेरा गुआंढी भी भरा वो, तो उन्हें एको गल कही कहना यार इन्हों कह वाला, क्योंकि उत्थे गुरु अमरदास जिहड़े साहब ने उन्हों का उस दिन जन्म दिहाड़ा सी, तो उहदी गल लगभग मैं कहना भी 20 मिनट फंक्शन चलण तो बाद की जाती है कि हर थां ते उन्हों पिछे रखिया जाता। असीं गल करदे आ गवलकर दीआं फोटोआं दी, फलाने की फोटो लगी अगले लाउणगे, अगला दी मैनेजमेंट देखो, उदू चंगी मैनेजमेंट करके हरा सकते हो, गाला कट के नहीं कोई हरदा, ना असी रौला पा के हरा सकते हैं। उदू चंगी मैनेजमेंट करनी किने आ, भाषा विज्ञानियों ने करनी आ, ते सब तो वड्डी गल माँ प्यो ने करनी आ। अज पंजाब नशे जे गलतान होया तां 90% माँ प्यो जिम्मेवार ने, माड़ी पेरेंटिंग जिम्मेवार आ, ते उहदे नाल मैं कहना जे भाषा दा अज जिहड़ा पसारा गा उहदे सब तो वड्डे जिम्मेवार मापे ने, क्योंकि मापिआं दे जहन च जिहड़ी चीज़ बैठी आ। मैं कहना आपां सारे पंजाबी बोलते हैं, तो जिहड़े विद्वान होए ना माहर साढ़े बाहर बैठे आ, जदों उह पंजाबी बोलते आ तां सानूं खुशी हुंदी आ, पर अपने बच्चों असीं पंजाबी बोलदा देख के राजी नहीं घरां दे विच। अज बेशक उहदे मगर गूठे चक्की जाओ, वह जिहड़ा जिहड़ी घटनाक्रम सारा होया उहनूं सलाही जाओ, पर मैं कहना तुसीं उस घटनाक्रम दे विच आपदे आप नूं खड़ा कित्थे देखदे हो। तुसीं स्कूल दी मैनेजमेंट का साथ दित्ता अज तक, तुसीं उहनां दीआं पॉलिसीआं नूं अडोप्ट कीता, अखां मंद करके असीं उहनूं कीता। मैं कहना स्कूल दे जिहड़े फंक्शन मैं देख के आया, असीं उहनां नूं कहा भी कि तुसीं इक वार पंजाबी च कोई प्रोग्राम करके देखो, तुहानूं इदों भी वध रिस्पोंस मिलना, माँ प्यो स्वाद तां लै लैण। माँ प्यो सिर्फ मजबूरी दे मारे सिर्फ आपदे बच्चे की बारी उड़ीकदे हुंदे कि वारी लंघे तां बच्चा लै जाईए, वह भी फिर एंड तक बन्न के रखदे भी बच्चा लिजा नहीं सकते। किहड़े बंदा मां के माँ प्यो हैगे आ जिहड़े इन्हां स्कूलों के जाके, खास तौर पेंडू वीर के जिहड़े कॉन्वेंट स्कूल ने, किहड़ा माँ प्यो जर स्वाद लैंदा उत्थे फंक्शनां दा। पहला स्कूलों के फंक्शन होंदे सी उह च भंगड़े गिद्धे दीआं स्किटां किन्नियां मां के उह हुंदियां सीगियां, बनगियां हुंदियां सी, लोक उह चीज़ नूं की आ इंजॉय करदे सी। मैं इसे करके कहना कि सब तो पहला माँ बाप परवरिश है जिहड़ी, उहदे विच सानूं सुधार करना पैणा, माँ प्यो दे जहन दे विचों जिहड़ा माण महसूस सानूं जे होऊगा ना, फिर साडे बच्चे भी करनगे, आने वाली पीढ़ियां करनगियां, अपने बच्चे दे पंजाबी बोलण ते माण महसूस करिया करिए, ते कल्ली अंग्रेजी बोलण ते नहीं, उहनूं भाषा दा मैं कहना भी ज्ञान भी देना पऊ। गुरु ग्रंथ साहब नूं कहना पऊ कि जे पूजन नाल नहीं पुत, जे आपदे धीआं पुत्तां नूं भी कहना पऊ, उहनूं समझण वास्ते तुहानूं पंजाबी भाषा आउणी जरूरी आ। इसे करके मैं कहना, तो दूसरी दोस्तों भी बच्चों नूं मैं कहना एप्रीशिएशन मिलनी चाहिए पंजाबी बोलण ते, भी असीं अंग्रेजी बोलण ते दिंदे भी मेरा पोटा बड़ी वधिया अंग्रेजी बोलता जी, आह बोलता जी, असीं उत्थे करदे आ। तो सब तो वड्डा जिहड़ा होर योगदान दे सकदे उह भाषा विज्ञानी दे सकदे। अज तक जे असीं साडी भाषा मैं कहना समें दे हाण दी नहीं होई, वह मापिआं ने नहीं करनी सी, भाषा विज्ञानियों ने करनिया सी। गोष्ठियां हुंदियां ने उत्थे पंजाबी भाषा दे अलंकार वड्डे वड्डे वरत लैंदे आ, साडी भाषा जी इन्नियां भाषावां चों 99 नंबर ते हैगी आ जी, इन्ने लोग बोलदे आ। मैं कहना भी आपां समें दे हाण दा होण वास्ते भाषा विज्ञानी जिहड़े हैगे आ उन्होंने नवें शब्द कोई आजाद किए, उन्होंने ये चीज़ां लैके आउणियां चाहीदियां सी। इसे करके साढ़े मैं कहना सी आम रूटीन दे विच भी मैं किन्ने शब्द की जदों बोल रहा, हरेक बंदे अंग्रेजी के शब्द अनपढ़ बंदा भी वरत रहा, क्योंकि असीं भाषा के नवें शब्द आजाद नहीं कर सके, तकनीकी शब्द सानू अपने याद करन दी लोड़ आ अज भी भाषा विज्ञानियों। इसे करके मैं थोनू हथ बन के बेनती करदा सारियां नू, जे तुसीं सोचदे हो कि लोकां दा जां साडे बच्चां दा माँ बोली वाल रुख मोड़िया जा सकता, जिदा थोड़े अंदरों हाँ की आवाज़ आउंदी भी मोड़िया जा सकता, फिर टेंशन ना लो। तो जे लगता भी मुश्किल आ, फिर 21वीं जिहड़ी सदी आ ना ये साडी भाषा नू भी खा जू, क्योंकि हर महीने दो भाषावां ग्लोबलाइजेशन जिहड़ी चल रही है ना, मॉडर्नाइजेशन असीं कह दिंदे आ, उह दो भाषावां नू खा रही आ। इसे करके मैं थोनू बेनती करदा कि बाहरी प्रभाव में छड के हुण मॉडर्नाइजेशन च असीं की करते हैं यार, सोच के देखो। मैं कहना भी घरे अखबार भी लवा लीए ना, मेरे को अखबार भी लगे, इंग्लिश अखबार लगे, पर इंग्लिश अखबार पढ़ के डक्का स्वाद नहीं आता,
सिर्फ बच्चों खातर भी लवाया, पढ़ने खातर लवाया, वोकैबलरी इंप्रूव हो जाती है बच्चों की, क्योंकि समय के हाण दे कर रहे हैं। पर जिहड़ा स्वाद पंजाबी भाषा दे विच खबर पढ़ के आउंदा जां आर्टिकल पढ़ के आउंदा, वो स्वाद नहीं आउंदा। ये तुसीं भी गल नाल मेरी नाल सहमत होवोगे। तो दूसरी जिहड़ी मैं कि सब तो वड्डी गल मैं तुहाडे नाल लास्ट सांझी करदा कि जिहड़ा माँ का दुध आ ना, वह शरीरक विकास करता, तो जिहड़ी माँ बोली आ वह मानसिक विकास करती आ। माँ बोली मानसिक विकास किवें करती आ? हुण थोड़े बच्चे जिहड़े कॉन्वेंट स्कूलों च पढ़ते आपदे जज्बातों नूं एक्सप्रैस नहीं कर सकते, मूहरे रख ही नहीं सकते टीचरां दे ना थोड़े मूहरे, वो डरते डरते, क्योंकि यार मैं कहना भी अंग्रेजी दे विच तां उन्हां स्कूलों दे विच बड़ियां चीज़ां ने जिहड़े बच्चे साडे घुट के रहिंदे जिहड़े पिंडां दे विचों आउंदे आ, अपने जज्बात एक्सप्रैशन खत्म हो जाता। इस करके बौद्धिक विकास जिहड़ा मानसिक विकास आ वह हो ही नहीं पाउंदा, क्योंकि साडे मन दीआं जिहड़ीआं हुंदीआं ने वह सारीआं मन च दबीआं रहिंदीआं, जज्बात साडे असीं मूहरे रख ही नहीं सकदे, एक्सप्रैस नहीं कर सकते। बेशक मैं इंग्लिश शब्द वरता, पर इदू चंगा शब्द होर मैं की वर सकदा, ये अनपढ़ बंदा भी समझदा। इस करके मैं गल करदा तकनीकी शब्द आ जिहड़े आयात करने पैणगे। तो मैं कहना जिहड़े साडे जज्बात ने जे असी प्रोपर साडे बच्चे भी साडे नाल सांझे नहीं कर पाउंदे, टीचरां नाल सांझे नहीं कर पाउंदे, अध्यापकां नाल, तां असी सोच सकदे हां कि बौद्धिक विकास होऊ किवें, मानसिक की आ जिहड़ियां वलगणा उहनां दे पासे दी खड़ियां कीतियां ने, असी आप कीतियां ने, मापिआं ने कीतियां ने। मापे इस चीज़ के विचों मैं कहना भी अपने बच्चों जो पंजाबी भाषा इस खलजगन चो जे कढ़ना तो मापिया सुहिरद होने की लोड़ा दे भाषा विज्ञानियों साडे अर्गिया ने बोलते रहना बोलते रहेंगे। पर जिहड़े बंदे ने मैं कहना मुद्दा चक्किया उत्थे वह भी बधाई दे पात्र ने। पर मैं कहना भी कल्ले एक स्कूल छड्डो, बठिंडे के किसी स्कूल वग जाओ, आ नाल मिलेनियम स्कूल आ इत्थे की आ बिहार के प्रिंसीपल आके पहला लगे रहे 3-4 साल, बड़े वधिया बंदे सी, जेंटल बंदे सी, कोई पंजाबी नहीं पढ़नी आउंदी सी, पर मैनेजमेंट चंगी कर लैंदे सी, स्कूल की स्ट्रेंथ उन्होंने दुगनी करती आ। मैं कहना भी अगले मैनेजमेंट करने वास्ते बंदे एक्सपर्ट चाहिए, उस एक्सपर्ट बंदे लेके आए। इस करके मैं कहना भी जे असी उन्हां चीज़ां दे नाल कल्ली बहसबाजी च पैंदे आ, सानू चंगी मैनेजमेंट करके असी हरा सकते हैं। तो मैं इक्को गल कहना लास्ट दे विच कि थोनू वास्ता थोड़ू थोड़ी आपदी माँ माँ का जिन्हें थोनू पेटों जमया जिदी जिह तों तुसी बोली सीखे हो, यह तो वास्ता थोनू थोड़े मैं कहना भी धर्म का जिहड़े दे विच की आ थोनू लड़ना ते जिहड़ा खड़ना सिखाया जिहड़े धर्म ने, ते वास्ता थोनू यार थोड़े सभ्याचार दा ते मैं कि धरती माँ दा जिहदा जिहड़ा रासा वो थोड़े की आ जहन दे विच थोड़े जज्बातां च घुलिया पिआ जिहड़ा रासा थोड़े मनां दे विच, वो सारिआं दा वास्ता पाउणा कि आपदा जिहड़ा घट्टो घट बणदा योगदान जरूर पवाओ, ते अपने मन च जज्बातां नूं बिठाओ जरूर अपनी भाषा प्रति, क्योंकि जे भाषा मर जांदी आ जज्बात मर जाणगे, क्योंकि असीं होर किसे भाषा दे विच साडे बच्चे जज्बात ही नहीं दस सकदे आपदे। इस करके कहना तो अखीर इक्को गल कर दें, धर्म नाल ना जोड़ के चलो, क्योंकि धर्म नाल जिथे जिथे भाषा जोड़ के देखिया असी खता खाधी आ। अज 8 करोड़ मुसलमान जिहड़े हैगे कहा जांदा कहिंदे जी पंजाबी बोलते ने। इस करके मैं कहना साडा गुरु ग्रंथ साहिब च 13 प्रदेशक भाषावां भी वरतियां गईआं ने, इहनूं धर्म नाल जोड़न की थां ते साडे सभ्याचार नाल, जिहदे चाहे सारे हिंदू मुसलमान सारे मां के रहिंदे आ, सानूं इहनूं अपनी होंद नाल जोड़न की लोड़ आ। पंजाबीयत खत्म हो गई तो मैं कहना सारा कुछ खत्म हो जाना। इन्नियां कु बेनतियां करदा, सारिआं नूं फतेह अर्ज करदा, ते सुहिरता नाल लड़न दी मैं कि सद्दा दिंदा। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।